जब आसमान से बिजली गिरता है तब मछलियों को कुछ नहीं होता। कैसे? बिजली गिरता है तब आसपास का तापमात्रा 26,000 डिग्री मतलब 50,000 डिग्री फ़ारेनहाइट से भी ऊपर चला जाता है। लेकिन ये जब पानी में गिरता है तब ऐसा नहीं होता। तब पानी के ऊपर ऊपर सारे मछली मतलब जल के राख हो जाते हैं, सारे जल परी। बट नीचे वाले मछली को उतना फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि इलेक्ट्रिक उतने नीचे नहीं आ पाता। सो सब्सक्राइब ठोको।